नमस्कार, आदाब, अभिवादन सरकार के फार्मासिस्ट अर्पित तिवारी का। आज हम बात करेंगे जीडक्स सिरप के बारे में। तो जीडक्स सिरप है, ये ब्रोजीडक्स है, दोनों के काम का है, ये जान लो सबसे पहले। ये जीडक्स है, ये ब्रोजीडक्स है। हरा वाला जीडक्स, बड़ा नारंगी वाला ब्रोजीडक्स। जो जीडक्स है सूखी खांसी के लिए नंबर 1 सिरप है भैया, नंबर 1 सिरप है भैया। अगर सूखी खांसी आवत है, किसी को सूखी खांसी आवत है, नंबर 1 सिरप है। एक आप पी लो तो सूखी खांसी किसी को आवत हो तो खत्म, जड़ से खत्म। एक बार एक लेके पी लो, सूखी खांसी जो कैसो भी खांसी हुई, जड़ से खत्म। मात्र एक MRP 191 रुपये है, 180 रुपये तक के मिल जाए। पेटेंट है भाई ना, ओरिजिनल सिरप है, लोकल तो है ना, ओरिजिनल सिरप है। तो सूखी खांसी किसको आवत हो, डॉक्टर रेड्डी कंपनी द्वारा ही बनावा जाता है। नंबर 1 सिरप है जीडक्स। जीडक्स सिरप है भैया, देख लो जीडक्स, ZEDEX जीडक्स सिरप, नंबर 1 सिरप। सूखी खांसी के लिए रामबाण है। एक सिरप पी लो, कतिको खांसी आवत हो, सारे कतिको तो खत्म, एक सिरप में खत्म। बलगम वलगम आवत हो, कफ आवत हो तो ब्रोजीडक्स ले लो। बलगम वलगम आवत हो तो बलगम सब कार्यवाही दी खत्म। बलगम आवत हो जब यका न लिखो भाई, कफ आवत हो जब कफ के लिए, अगर जैसे कफ अपने करत हो मुँह से तो कफ के लिए ब्रोजीडक्स। ये मेरे के बहुत आवत है, लेकिन नाम जाने रहो, जीडक्स भैया। चला जाओ मेडिकल स्टोर पर, जीडक्स सिरप है, मेरे जो सूखी खांसी आवत हो, नंबर 1 सिरप है। एक सिरप पी ले वो जैसे खत्म खांसी, ठीक है। ज़्यादा आवत है 3 टाइम पियो, कि ढक्कन 3 टाइम, सुबह दोपहर शाम। और हल्का आवत हो तो सुबह शाम पियो 1 ढक्कन, खत्म हो जाए। मान लो बात, एक सिरप ले लो खत्म। जीडक्स, जीडक्स सिरप है, नंबर 1 सिरप है। बलगम वलगम आवत है तो ब्रोजीडक्स लियो, ठीक है, नंबर 1 सिरप है। एक चक्कर पी लियो तो कतिका बलगम बलगम हुई, ब्रोजीडक्स। एक चक्कर पी लियो तो खत्म। लेकिन एक बार कहते भैया, बिना डॉक्टर के परामर्श से कोनो दवाई ले न सके न लियो, ठीक है। बाकी मेडिकल स्टोर पर मिल जाए। नंबर 1 सिरप है ब्रोजीडक्स, पुरान कंपनी द्वारा बनाया जाता है। पुरानी कंपनी है, बहुत पुरानी, डॉक्टर रेड्डी पुरानी कंपनी है, आज के नवा कंपनी ना हो। नंबर SS यह मेरे के बहुत चूका देखे हैं, तमाम के, यानी कितना कलर देख के न लियो, नाम देख के। ब्रोजीडक्स जीडक्स, सूखी खांसी के लिए जीडक्स हरी वाली, सूखी खांसी आवत है तो हरी वाली जीडक्स भैया। मैं जीडक्स ले लो, मेडिकल स्टोर पर जाए बढ़िया कैसे कहते तो भैया मैं जीडक्स। कफ आवत है तो ब्रोजीडक्स ले लो, ठीक है, कफ के लिए बढ़िया सिरप है। बलगम आवत है तो के लिए बढ़िया सिरप है ब्रोजीडक्स, ठीक। ड्राई खांसी के लिए है, और ये कफ वफ के लिए है, ठीक है। सूखी खांसी के लिए हरा वाला, सूखी खांसी के लिए है हरा वाला जो ना, सूखी खांसी के लिए है। और ये वाला ओकरे लिए है, बलगम के लिए। तो बलगम आवत है तो ब्रोजीडक्स लियो, ब्रोजीडक्स। बलगम आवत है तो ब्रोजीडक्स। और इलियो हरी ओके सूखी खांसी के लिए लियो, ठीक है, ब्रोजीडक्स, ठीक है भैया। चैनल का लाइक करो, सब्सक्राइब करो, और दबाए सब्सक्राइब करो यार, इसका सब बात ना है, दबाए सब्सक्राइब करो, ठीक है भैया। जय थे, हाँ ठीक, बिना डॉक्टर के परामर्श से कोई दवाई ले हो ना, ठीक है। जय हिंद, धन्यवाद।